Assalamu alaikum viewers, Aijaz Qureshi from Toronto, Canada with you today with today's episode of the Aijaz Qureshi Show. Our today's topic is limiting beliefs. So we're going to talk about what are limiting beliefs, why they are there, and how to overcome those limiting beliefs. For that, you know that we have created a show especially for you, for men and women who are going through some emotional challenges, some mental challenges and those kind of things. For that, we have created this show in association with Ambreen Pervez, who is from Birmingham, UK. She is an NLP practitioner. She is an NLP trainer and a criminologist and a hypnotherapist. She's master trainer, master hypnotherapist. She's working with women across the globe, and she's trying to help them with their emotional challenges and problems and take control of their lives. And she has been doing that for quite some time. And recently she has been in association with Amy Carrier's classroom as well. And she will be teaching in that classroom. And I love that classroom because there are so many great, great people on that classroom who are really helping the humanity. So let's welcome Ambreen Pervez. Ambreen, welcome to the show. Thank you for having me here. Thank you so much. Thank you. All right. So we did talk about your background, and you are an NLP trainer as well, and you're a master trainer, hypnotherapist, and you do all different kinds of things. And we had quite a few shows on here, and it's really good to have you. Always, every single time, we learn new things from you. So thank you for that. I'm honored to be here on your show. thank you for having me. All right, friends, let's dive into the topic today. Today's topic is limiting beliefs. So let's dig into that. What do we have to say about the belief? What is a belief? Let's define a belief, and then we'll define how those beliefs are limited. I would say, like, not all of us, we have limiting beliefs. Like, no, we have experienced those beliefs throughout our life. बचपन से लेके अब तक हमारे limiting beliefs होते रहते हैं. और जो belief, like, no, what belief is that? It's actually beliefs and values जो आपको बचपन से मिलते हैं. It can come from your parents. It can come from your colleagues or your teachers. Your siblings or even your peer होते हैं आपके बचपन से आपके beliefs बने जाते हैं. So a limiting belief is when you end up believing those false beliefs about yourself. कई बार ऐसा होता है ना कि आपको कोई आप कुछ करना चाहते हैं और कोई आपको बोल देता है कि नहीं you can't do this कि ये तो बहुत difficult है how can you do that या how can you achieve that or it's not a realistic thing what you're saying. और अगर हम उस चीज को एक यकीन में बदल लेते हैं कि if you believe कि okay this is true कि whatever they are saying is true वो फिर आपका एक belief बन जाता है and then you are going to limit yourself. और अक्सर मैंने ये भी देखा है कि हम लोग जो बचपन से अपनी ख्वाहिश या अपने dream को नहीं live करते we live other people's dream. और ये भी आपका limiting belief होता है क्योंकि अगर बचपन से आपको बोला जाता है कि आपने डॉक्टर बनना है या इंजीनियर बनना है या लॉयर बनना है तो वो एक किस्म का आपके वो डाला जाता है कि आपने ये बना और हो सकता है कि आपका belief हो कि यू नो वो मैं डॉक्टर नहीं बनना चाहता मैं टीचर बनना चाहती हूँ या मैं कुछ और करना चाहती हूँ या आर्टिस्ट बनना चाहती हूँ वो फिर आपका लिमिटिंग बिलीफ आ जाएगा कि नहीं मैं नहीं कर सकती क्योंकि बचपन से आपके अंदर वो डाला जाता है कि नहीं अगर कुछ करना तो यू हैव टू बी अ लॉयर और अ इंजीनियर और अ डॉक्टर. खासकर हमारी कम्युनिटीज में इस चीज को बहुत ज्यादा वो स्टेटस भी दिया जाता है ना तो ये बिलीव अगर आप ये बिलीव करना शुरू कर देंगे कि अगर मैं टीचर बन गई या मैं कोई ऑफिस जॉब कर लिया या एंटरप्रेन्योर अगर मैंने एंटरप्रेन्योरशिप में आ गया या आ गई तो मैं आई वॉन्ट अचीव मच वो फिर आपका एक लिमिटिंग बिलीव बन जाएगा कि यू आर गोइंग टू स्टॉप योरसेल्फ. So the limiting beliefs actually they start from within the family.
I won't say that within the family, but I will say that it starts with your experience. जो आपका experience होता है, वो उस चीज़ से शुरू होता है कि आपने अगर ये experience किया है कि आपके कोई जो आपका social circle है, वो अगर आपको कह रहा है कि नहीं आप ये नहीं कर सकते and अगर आप उस चीज़ को believe कर लेते हैं कि वाकई मैं ये नहीं कर सकता and you draw a quick conclusion कि ये मेरे से नहीं होगा, तो फिर it means के you know, it will affect you. और फिर दूसरा, I will also say कि education का भी होता है, क्योंकि we हम लोग इस चीज को वो कर लेते हैं ना कि जब आप education में जाते हैं, आपके जो teachers आप कुछ कुछ बोलते हैं या आपके जो peers बोलते हैं, so mainly it's from your social circle जो आपके जो beliefs बनते हैं. सही. और ये होता है ना कि बचपन में as parents हम अपने बच्चों को अपने values देते हैं. बिल्कुल. हम अपना बिलीफ भी अपने बच्चों को दे देते हैं और फिर ये डिपेंड करता है कि आप अपने बच्चों को कैसी वैल्यू दे रहे हैं और कौन सा बिलीफ दे रहे हैं. अगर आपकी नेगेटिव वॉइस है कि नहीं ये नहीं कर सकते आप या ऐसा नहीं करना चाहिए, फिर इट मींस कि आप अपना नेगेटिव बिलीफ अपने बच्चों को दे रहे हैं आगे. ठीक ठीक है. कमेंट ले लेते हैं अम्ब्रीन आपकी इजाजत से. कामरान कराची वाला भाई हमारे कह रहे हैं कि माशाल्लाह सर यू आर ऑसम. सर यू आर ऑसम, थैंक यू सो मच फॉर हॉपिंग ऑन द शो. सर शसद कह रही हैं कि हे, और फिर कह रही हैं कि ग्रेट टू सी यू लाइव. थैंक यू सो मच सरिश, और बहुत बहुत शुक्रिया आपका. शमाइला बे कह रही हैं कि लव योर शो, सो एजुकेशनल माशाल्लाह. थैंक यू सो मच शमाइला फॉर लाइकिंग द शो, अप्रिशिएट इट. Mohammed Mumtaz saying, Assalamu alaikum, both of you. Walaikum assalam. Thank you for hopping on the show. Acha ji, baat kar rahe the ki hum ye nahi kar sakte ya kaha jata hai ki aap ye nahi kar sakte. Negativity jo hai wo hum pe bahut jaldi impact karti hai, affect karti hai as compared to positivity. Kis tarike se isko hum control kar sakte hain ki hame jo फिल्टर आउट हम कर देंगे, कोई अगर हमें नहीं कह रहा है कि नहीं ये नहीं कर सकते आप, तो उसको हम सिंपली फिल्टर आउट कर दें, उसको ब्लॉक कर दें. I will say कि सबसे पहले आप लोग की, यानी कि अगर आपको कोई नेगेटिव कमेंट कर रहा है, तो आपने लाइक नाउ अगर आप उस नेगेटिव कमेंट को पावर दे रहे हैं, अगर आप उसको बिलीव कर रहे हैं, देन यू आर नॉट प्लेइंग द गेम ऑन योर ग्राउंड. जैसे फुटबॉल टीम होती है ना, तो यू हैव टू प्ले ऑन योर साइड और यू हैव टू क्या कहते हैं अपने आप को अपने बचाना है. अगर आपको कोई नेगेटिव कमेंट आ रहा है, तो यू हैव टू बिल्ड समथिंग अ वॉल इन फ्रंट ऑफ यू कि नेगेटिव कमेंट आता है, जस्ट लेट इट गो, उसको अपने अंदर ना जाने दें उस चीज को. आप जैसे, क्योंकि अक्सर हमारे नेगेटिव सोच्स भी होते हैं, अगर हम नेगेटिव सोच के साथ एंगेज करना शुरू कर देते हैं, देन यू आर गिविंग अवे योर पावर टू दैट सोच. और अक्सर मैंने ये देखा है जब मैं अपने क्लाइंट से बात करती हूँ, तो वो ये रियलाइज ही नहीं करते कि सारी पावर इट्स अप टू देम. वो अपनी सारी पावर अपने सोच को दे देते हैं, या फिर वो कहते हैं मुझे ये वसवसा आ रहा है, शैतान की तरफ से आ रहा है, और मैं क्या बुक करूं. और फिर यानी कि ऐसा NLP ट्रेनर, आई हैव टू टीच देम कि शैतान के पास इतनी पावर नहीं है, सारी पावर आपके पास है, यू नो. और ये जो नेगेटिव सोच है, ये एक सम का हमारे अंदर हमने खुद बिल्डअप की होती है कि एवरी वन हैव द इनर वॉइस. आप किस तरीके से उस इनर वॉइस को एंगेज करते हैं, इट टोटली डिपेंड्स ऑन यू. एंड आई टू हैड माय नेगेटिव इनर वॉइस. मैं आपको बोलती हूँ, बचपन में आई वॉज बुलीड, एंड when you are bullied in your childhood, you believe कि जो कुछ सारे आपके वो जो peers हैं जो आपको कह रहे हैं, you believe कि वो true है. And I had this negative inner voice even जब मैं अपने double MA कर रही थी, still मेरे अंदर inner voice थी कि नहीं तुम नहीं कर सकोगी. And I was doing it. This negative voice जब मैं public speaking करती थी और लोग सारे मुझे praise करते थे, और मैं कहती थी ओह आज तुम्हारा सिर्फ luck था कि तुम्हारी स्पीच अच्छी हो गई, इट्स जस्ट योर लक. सो आई हैड टू वर्क विद माई सेल्फ. इवन दो आप देखेंगे कुछ ऐसे बंदे हैं जो बहुत कॉन्फिडेंस है, एंड आई इवन लाइक नो स्पीक विद प्रोफेशनल वुमेन जो बहुत कॉन्फिडेंस लगती हैं, एंड लाइक नो इवन इफ दे आर लॉयर्स, डॉक्टर्स, दूसरों की वो मदद कर रही हैं, लेकिन उनकी इनर नेगेटिव वॉइस बहुत उनको डैमेज करती है. They are very fragile from inside. जी.
और मैं यही बोलूंगी कि आप अपने साथ इनर डीप वर्क करना चाहिए, हर इंसान को करना चाहिए, क्योंकि हमने अपने लिए ब्लॉक्स खुद पैदा किए होते हैं. वो ब्लॉक्स खुद ब खुद नहीं आते, हमने खुद अपनी सोच से किया होता है. और ये होता है ना, जैसे आई थिंक फर्स्ट जब हमारी टॉक हुई थी एनएलपी कम्युनिकेशन मॉडल में, कि एवरी डे हम रिसीव करते हैं हंड्रेड ऑफ मिलियंस ऑफ इंफॉर्मेशन बाइट्स, और फिर उस चीज को हम अपने इनर फिल्टर्स में वो करते हैं, कहते हैं स्टोर करते हैं. वो जो इनर फिल्टर है उसको हमने बचपन से जिस तरह तरीके से हमने सोच को बनाया होता है, उसी तरह फिर हम उस चीज को इंटरप्रेट करते हैं. और इट डजंट मीन कि आप अपना जो बिलीफ सिस्टम उसे चेंज नहीं कर सकते, आप कर सकते हैं. आप यानी कि बिलीव मी, इट्स टोटली अप टू यू, आप सब कुछ चेंज कर सकते हैं. आपको सिर्फ एक विल पावर चाहिए कि आप वाकई चेंज करना चाहते हैं अपने आप को या नहीं. ये विल पावर कहाँ से मिलती है, ये कौन से स्टोर पर मिलती है? आई वांट टू बाय लॉट्स ऑफ इट. विल पावर, और मेरे ख्याल में विल पावर और मोटिवेशन, यानी कि एक चीज तो ये है कि आप गोल्स बनाएं, जो लास्ट टाइम वी स्पोक अबाउट गोल सेटिंग है ना. आपको ये सोचना चाहिए कि ये विल पावर, अगर आप कुछ करना चाहते हैं, आपको इसका रीजन देखना चाहिए पीछे के, व्हाई डू यू वांट टू डू दैट. कि अगर आपके एग्जांपल ले लो. हां, मेरी एग्जांपल है बिल्कुल आप. कि जैसे कि आप जिम पे जाते हैं, अपनी आप हेल्थ का ज्यादा फोकस कर रहे हैं, तो आपका उसके पीछे रीजन था कि व्हाई यू वांट टू डू दैट. वो व्हाई कितना बड़ा था ये आप पे डिपेंड करता. और अगर अगर मुझे बोले कि मैं जिम में जाना चाहती हूँ और मेरा व्हाई वीक है, वो इतना स्ट्रोंग नहीं है, मैं जिम को हर महीने सदका देती रहूंगी और मैं जिम में नहीं जाऊंगी क्योंकि मेरा व्हाई स्ट्रोंग नहीं है. जिम को सदका देते रहेंगे, बिल्कुल ठीक है. अगर आपका वॉइस स्ट्रांग है तो यू विल टेक बेनिफिट के ओके आई एम पेइंग माय फॉर माय मेंबरशिप और मैंने इस पूरा फुल एडवांटेज लेना. एग्जैक्टली एग्जैक्टली बिल्कुल. अच्छा, कुछ कमेंट ले लेते हैं अमरीन आपकी इजाजत से. अच्छा जी, आ गए हैं शारिक अरशद भाई, आ गए हैं हमारे, कह रहे हैं कि ग्रेट टू सी यू सर, थैंक यू सो मच ना, बहुत शुक्रिया आपके आने का शो पर, और आपकी वजह से ये शो जो है वो हम करते हैं. The only purpose is you for us to do these shows. Thank you so much. और मोहिम मजीद हमारे भाई इस्लामाबाद से कह रहे हैं कि ईस्ट एंड वेस्ट AQ is the best. क्या बात है जनाब, ये तो बड़ा इन्होंने राइम कर दिया, शेयर कर दिया इन्होंने, और फिर कह रहे हैं कि ईस्ट एंड वेस्ट AQ शो इज द बेस्ट. बहुत शुक्रिया जनाब आपके पसंद करने का, थैंक यू सो मच, लव यू. शमाइला बेग पूछ रही हैं कि हाउ डू यू लेट गो ऑफ द इनर नेगेटिव वॉइस दैट इनग्रेव्ड इन यू, कि जो हमारे बिठा दी जाती है हमारे जहनों के अंदर, हाउ टू लेट दैट इनर वॉइस गो, नेगेटिव वॉइस. सबसे पहले तो आप ये रियलाइज करें कि इनर वॉइस आई किधर से है. सो आई विल से के राइट फाइव सेंटेंस लिखे कि आपके फादर ने आपके बारे में बचपन में क्या बोला था, आपकी मदर ने आपके बारे में बचपन में क्या बोला, आपके टीचर ने आपके बारे में क्या बोला, आपके फ्रेंड्स ने क्या बोला, और एक एक रैंडम एडल्ट ने आपके बारे में क्या बोला. अगर उस उन यानी के फाइव पर्सन ने आपके बारे में कुछ नेगेटिव बोला है कि अगर आप जैसे कुछ करना चाहते हैं और वो आ रहे कि नहीं ये नहीं कर सकती, नो ये एजुकेशन नहीं लो, वो फिर एक समय आपके अंदर खुद ब खुद सेल्फ डाउट पैदा होना शुरू हो जाते हैं. फिर नंबर टू, यू हैव टू सी कि आप अपने अंदर कौन सी क्वालिटीज पैदा करना चाह रही हैं, कि कौन से ऐसे बंदे हैं दुनिया में जिनको यू रियली लुक अप टू, और फिर वो क्वालिटीज देखें कि कौन सी उनके अंदर वो क्वालिटीज हैं जो आपको अच्छी लगती हैं. एंड देन यू हैव टू राइट कि आप किन क्वालिटीज की वजह से जानना चाहते हैं अपने आप को, यानी कि कौन सी क्वालिटीज ऐसी हैं कि लोग बोले कि शमाइला बैग शी इज नोन फॉर दीज क्वालिटीज. वो फिर आपको लिखना है कि आपको ये क्वालिटीज, लाइक नो दीज आर द क्वालिटीज आई वॉन्ट इन माई लाइफ और आई वॉन्ट टू बी नोन फॉर. और फिर यू हैव टू मेक अ स्टेटमेंट अबाउट योर सेल्फ के फ्रॉम टूडे आई एम गोइंग टू लिव अप टू दैट. और ये नहीं है कि मैं आपको ये एडवाइस नहीं कर रही कि यू हैव टू फेक इट, बट अगर अगर आप इस चीज को बिलीव कर लें कि यू नो व्हाट, आई एम कॉन्फिडेंट, आई एम पॉजिटिव, आई हैव द विल पावर, अगर आप उस चीज में अपने आप रहना शुरू करते हैं, जैसे कि यू इमेजिन ए पर्सन हु इज हैव अ स्ट्रॉन्ग विल पावर, हु इज मोटिवेटेड, हु इज लाइक नो रियली यू लुक अप टू, अगर आप अपने इमेजिन करना शुरू करते हैं कि दिस इज यू, नॉट दैट यू बिकम दैट पर्सन बट द क्वालिटीज बिकम्स अ पार्ट ऑफ यू, एंड देन यू विल
behave according to those qualities. But at the same time, I will say ke kai bari hota hai ke aapne aksar dekha hoga ke log kehte hain ke you have to fake it. I don't believe in that. Because if you are faking, you are saying in mirror ke samne aksar wo bolta hai ke positive affirmations bole. Agar aap mirror ke samne khade hain aur aap keh rahe hain ke oh I am confident, I am positive, I have a strong willpower, aur andar se aapki inner voice negative aur keh rahi hai ke you liar. You know, you are not confident, matlab luck hai. Then you are going to create a kind of imbalance in yourself. So even though you write down everything, but you have to work with yourself. Kyunki aapka root cause kya hai in cheezon ka, jo inner negative voice hai, ye kidhar se aayi hai. To aapko wapas root cause mein jana padega. Aur us cheez ke saath aapko work karna padega. Aur aksar ye hota hai ke kai bar hum log samajhte hain ke hamari is problem ka root cause ye hai. But jab when you do inner work, aapko realize hota hai ke root cause is totally different. When I used to do shows on mind sciences last year, my guest was Dr. Farah Khan, and she mentioned one thing in one of the shows, that to change myself or my thinking, if I stand in front of the mirror and I say, I can do it and I will do it, whatever I want to do, I just add that to it. And I say that I can do it and I will do it. That changes and it goes into your, inner mind and subconscious mind. And then people really act on that. So automatically, wo usko karne lag jate hain. Thank you so much for shedding light on that. Some comments. Suleiman Minhas has joined from Rawalpindi, Pakistan, saying, Assalam Ijaza from Pakistan, from Rawalpindi, Pakistan. Thank you so much. Walaikum Assalam. Muhammad Mumtaz is asking a question from Saudi Arabia. He's saying, can a man of 50 years refresh his brain? Absolutely, absolutely. Aap, it doesn't matter if you're 50 ke hain, ya 60 ke hain, ya 70 ke hain. Because aapka jo brain hai, it's your and it's really powerful. Aap agar change karna chahe, aap kuch bhi change kar sakte hain. It's totally up to you. But the thing is ke aapne khud realize karna hai ki ye cheez main chhodna cha raha hu, ya agar aapke negative inner voice hai, you have to decide ke enough is enough. Ke kai bar hota na ke banda kehta hai ke main change karna chahta hu, wo sirf ek khwahish ban ke reh jati hai. Us khwahish ko aapne reality khud banana. Even though agar aap किसी coach को contact करते हैं, the coach can't do the work for you. You have to do the work for yourself. So absolutely, you can change anytime. बिल्कुल, thank you so much. और can I take and recommend this for 8th class as well? इनका बेटा है एक 8th grade में है, तो वो कह रहे हैं कि जी क्या वो भी अपने brain को refresh कर सकता है with positive thoughts and everything. मैं ये बोलूंगी कि ये जो सेल्फ डेवलपमेंट का कॉन्सेप्ट है, आई थिंक ये बचपन से बच्चों के अंदर डालना चाहिए. बचपन से बच्चों को सिखाना चाहिए कि आपकी नेगेटिव इनर वॉइस है, उसको ज्यादा पावर नहीं दे. क्योंकि अक्सर हमारे जो स्कूल में होते हैं, बहुत ज्यादा प्रेशर दिया जाता है. सिर्फ टीचर्स और आपके पीयर्स नहीं देंगे, पेरेंट्स ज्यादा प्रेशर देते हैं कि ये वाला ग्रेड लेकर आना है. अगर बच्चे ने ए की बजाय बी ले लिया या सी ले लिया, तो दे आर नॉट हैप्पी अबाउट दैट. और आपने अगर बच्चों को नेगेटिव इनर वॉइस नहीं देनी, तो उनको अ लॉट ऑफ अप्रिशिएशन दें. उनको रिकॉग्नाइज करें कि डजंट मैटर कि आपको अच्छे ग्रेड नहीं मिले, द फैक्ट इज कि आपने यू ट्राइड रियली हार्ड एंड दैट्स द वन थिंग व्हिच शुड मैटर. बिल्कुल, जो कोशिश है उसको हम यानी कि नाकाम ना बनाएं, उस कोशिश को ज्यादा अप्रिशिएट किया जाए. एग्जैक्टली. Suresh Asad keh rahi hai ke Ambreen is so learned and educated, I learn a lot from her. Bilkul janab, I completely agree with this comment. So thank you so much, Ambreen, for sharing your thoughts with us. Thank you. Zafran Chichi from all the way from Islamabad is saying Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, Zafran bhai. Thank you so much for hopping on the show. Muqsad Ali is saying hello. Hello, janab. Thank you so much for coming on the show. Aur, नादिया फारूक ने हमारे साथ ज्वाइन किया है, माशाल्लाह से एंकर पर्सन रही हैं, शोज होस्ट किए हैं, रिपोर्टर रही हैं बहुत सारे टेलीविजन चैनल्स पर. थैंक यू सो मच फॉर हॉपिंग ऑन द शो. और शकील अवान हमारे साथ हैं,
हमारे साथ शाह एंड राशिदी साहब भी हैं, हमारे साथ जाफरान चची भाई, मोहम्मद मजीद साहब, आमिर बेग साहब हैं, मोहम्मद मजीद, मोहम्मद मुमताज हैं हमारे साथ, सरेश असद साहबा हैं हमारे साथ, सुमैया चट्ठा हमारे साथ हैं, अभी मसूद हैं, और इशमाइल बेग, इरफान कुरैशी भाई माशाल्लाह बड़े ज़बरदस्त कंपोज़र सिंगर और आरजे और बहुत ज़बरदस्त काम कर रहे हैं माशाल्लाह से। नादिया सरफराज FM 103 लाहौर से जनाब माशाल्लाह से हमारे साथ हैं, थैंक यू सो मच। मैं डॉक्टर मेहर अख्तर हैं, अरुण खालिद भट्ट साहब लाहौर से हैं, मेरे भाई मेरे दोस्त माशाल्लाह से। हफीज़ा बानो हमारे साथ एजुकेशनिस्ट हैं माशाल्लाह, सिंध से ताल्लुक़ है, थैंक यू सो मच जनाब, बहुत शुक्रिया। और शाहसन राशिदी भाई कह रहे हैं कि अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम राशिदी साहब, बहुत शुक्रिया आपका शो पे तशरीफ़ लाने का। अच्छा जी, अब हम थोड़ी सी बात करते हैं कि अगर ये बिलीफ बहुत ज़्यादा इकट्ठे हो गए हमारे दिमाग के अंदर और वी आर लिविंग डे इन डे आउट, व्हाट इज द वन सिंगल बेस्ट वे टू गेट रिड ऑफ दीज बिलीफ्स? प्रैक्टिकल अप्रोच बताइए कि किस तरीके से मैं अपने नेगेटिव बिलीफ्स को गुड बाय कह सकता हूँ। बिफोर आई से दैट, जो आपको टिप्स दूंगी, आई विल से के इट टेक्स अ लॉट ऑफ करेज, और ये बहुत हार्ड चीज है एकदम अपना बिलीफ बदली करना। और मैं ये भी बोलना चाहूंगी कि देर इज नो क्विक फिक्स, क्योंकि अक्सर हम चाहते हैं कि जब हमें जब वी आर इनटू दिस सेल्फ डेवलपमेंट फील्ड में आते हैं, हम कहते हैं कि वी नीड अ क्विक फिक्स, के आई जस्ट वांट टू गेट रिड ऑफ ऑल माय नेगेटिव बिलीव्स, मैं बिल्कुल ठीक हो जाऊं, मैं बिल्कुल पॉजिटिव हो जाऊं, ये ख्वाहिश आपकी राइट, और इट्स नॉट, यानी कि इसमें कोई नेगेटिव चीज नहीं है कि आप ये ख्वाहिश कर रहे हैं, लेकिन आपको ये चीज भी रियलाइज करनी चाहिए कि देर इज नो क्विक फिक्स। अगर आपने अपने नेगेटिव सोच या सेल्फ डाउट चेंज करना है, इट विल टेक टाइम, और ये इट कैन टेक 3 मंथ अप टू 6 मंथ, क्योंकि आपके नेगेटिव सोच बार बार आपको अटैक आएंगे। एक ये होता है कि आपने अपनी पूरी जिंदगी एक थॉट पैटर्न बना लिया अपने लिए, कि वो आपका वे ऑफ कंफर्ट जोन है, इवन दो आपको वो बहुत बुरा लगे कि ओ मैं बहुत नेगेटिव सोच रहा हूँ या बहुत नेगेटिव सोच रही हूँ, मैं आई वॉन्ट टू ब्रेक दिस, बट रियलिटी इज कि जो आपका अनकॉन्शियस माइंड है उसने इस चीज को आपका कंफर्ट जोन बना लिया, और टू ब्रेक दैट कंफर्ट जोन एंड कम आउट ऑफ दैट इट टेक्स अ लॉट ऑफ करेज, और आपको एंड दिस इज वेरी पेनफुल, इट्स वेरी पेनफुल, क्योंकि मैं खुद इस चीज से गुजर चुकी हूँ एंड आई नो कि इट्स अ पेनफुल journey, but the reality is ke you have to work really hard on yourself. Aur kai bar hota hai ke I think the bahut asan ek ye jo rule hai 5-second rule, which is from American coach, her name is Mel, and usne bola tha ke 5-second rule hai ke agar aapko koi negative soch aa rahi hai, you have to say 5, 4, 3, 2, 1 and go. Agar aap baithe hain, आपने ये बोलना है 5 सेकंड, लाइक नो 5, 4, 3, 2, 1 गो, और आपने अपनी पूरी पोजीशन चेंज करनी है, क्योंकि अगर आप यानी कि और शुरू में जब मैं करती थी, मैं खड़ी हो जाती थी, एंड देन आई वाज लाइक और मेरा तो दिल कर रहा बैठ के मैं ज्यादा सोचूं कि हाँ मेरे साथ ये हुआ, ये ज्यादती हुई, उसने ऐसे देखा, उसका मतलब क्या था, कि मेरा दिल करता था सोफे में अ कप ऑफ टी लेके मैं आराम से अपने सोच के साथ इंगेज करूं, बट देन आई हैड टू से 5, 4, 3, 2, 1 एंड गो, और कई बार टू बी ऑनेस्ट यू वोंट बिलीव दैट, मैंने अपने आप को फोन पे अलार्म लगाती थी, I had to give myself time. अगर बहुत ज्यादा कोई painful situation है, मैं अपने आप से सवाल, आप ये सवाल करें कि okay, आप इस सोच पे जो भी है एक week गुजारना चाहते हैं, एक दिन या 10 minutes, it's totally up to you. कि you have to choose. और फिर मैं सोचती थी okay, it's waste of time कि मैं पूरा हफ्ता सोफे पे बैठ के depressed रहूं. वेस्ट ऑफ टाइम, दिन जाया करूं. मैं 10 मिनट्स का ब्रेक अपने फोन पे अलार्म लगाती थी, 10 मिनट्स आराम से बैठ के सोचती थी, जैसे अलार्म बजता था मेरा दिल करता था कि अलार्म बंद करके मैं ज्यादा सोचूं, लेकिन अलार्म बजता था आई वुड स्टैंड अप डू समथिंग टोटली डिफरेंट, पार्क में चली जाती थी, और ये नहीं था कि पार्क में जाके मैं सडनली बहुत हैप्पी हो गई हूँ, आई स्टिल फेल्ट द हैवीनेस, बट इट वॉज अ प्रोसेस ऑफ चेंज, और मैं वही आपको बोल रही हूँ कि चेंज इज पेनफुल, और जो 5 सेकंड रूल है, इट हेल्प मी अ लॉट एंड इट हेल्प्स अ लॉट ऑफ माय क्लाइंट्स, क्योंकि वो आपको वक्त नहीं देता कि आप अपनी सोच के साथ एंगेज करें. बिल्कुल, इट्स लाइक यू नो यू हैव टू जस्ट स्टैंड अप. बिल्कुल,
हमारे साथ जिंदगी में बहुत सारी ऐसी चीजें हो जाती हैं कि हम हमेशा उन चीजों पर दूसरों को ब्लेम करते हैं. अम्ब्रीन, वी से कि यार हमारे साथ ये हो गया, हमें उसने जॉब से निकाल दिया, हमारे साथ ये पार्टनर ने धोखा कर दिया, हमें इस चीज में नुकसान हो गया, हमारे वो काम हो रहा था वो होते होते रह गया. ये सारी चीजें हमारे जहन के अंदर चलती रहती हैं और उससे क्या होता है कि एक तो ये है कि हमारा जो हेल्थ है, हमारी जो हेल्थ है वो इम्पैक्ट होती है, उसे इफेक्ट होती है, ब्लड प्रेशर क्रिएट हो जाता है, स्ट्रेस आ जाती है, डिप्रेशन आ जाता है, विच आर किलर. ईच ऑफ दीज डिजीजेस आर किलर इन देमसेल्व्स. अभी हमने देखा कि कितनी सारे सुसाइड जो हैं वो अभी हुए हैं जस्ट बिकॉज ऑफ स्ट्रेस एंड डिप्रेशन. डिप्रेशन लीड्स टू सुसाइड, दैट इज फॉर श्योर. तो और अल्जाइमर एंड डिमेंशिया एंड ऑल दीज काइंड ऑफ थिंग्स. तो गुस्सा भी एक किस्म की नेगेटिव थॉट है, लिमिटिंग बिलीफ जब होता है फिर गुस्सा आ जाता है. तो गुस्सा जब आता है तो उसके लिए हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ये कहा है कि अगर तुम्हें गुस्सा आए तो खड़े हो तो बैठ जाओ और बैठे हो तो लेट जाओ. दैट सप्लीमेंट्स योर थॉट एज वेल के यस आपको यू हैव टू चेंज योर पोजीशन. आप बैठे हैं तो खड़े हो जाएं, बाहर चले जाएं, एंगेज इन डिफरेंट थिंग्स एंड डाइवर्ट योर माइंड towards something else that will lead you to a better mental state. I will also say कि जो आपको physiology है ना, it has an effect on your brain. कि अगर आप बिल्कुल यूं नीचे देख रहे हैं और आप कह रहे हैं I'm so happy today, वो आपका जो ब्रेन है वो नहीं पिक अप करेगा क्योंकि आपकी पूरी बॉडी telling के no I'm not happy. और अगर आप ऊपर पोस्चर नहीं है आप. हाँ जी. और अगर आपकी फिजियोलॉजी ऐसी है कि आप ऊपर देख रहे हैं एंड यू आर सेइंग ओह आई एम सो डिप्रेस्ड टुडे, इट वोंट, वो फिट नहीं होगी ना. तो फिजियोलॉजी का जो इफेक्ट होता है ना वो भी आपके यानी कि दिमाग पे होता है. सो कोई भी होता है तो यू हैव टू टेक केयर ऑफ योर सेल्फ. क्योंकि जैसे आपने बोला कि एक एक जो सेल होता है उस पर इफेक्ट आपकी सोच का इफेक्ट होता है. अगर आप कोई नेगेटिव सोच रहे हैं आपके पूरे जिस्म पे इफेक्ट होगा. अक्सर हम कहते हैं ना कि ओ मेरे कंधों का दर्द हो गया या मेरे घुटनों का दर्द है या मेरे पेट की प्रॉब्लम हो गई है या मुझे जोड़ों का दर्द हो गया. ये सिर्फ इस वजह से है क्योंकि पूरी जिंदगी आपने अपने नेगेटिव सोच को अपने अंदर स्टोर किया हुआ. सो बाय वर्किंग ऑन योर सेल्फ ऑन अ डीपर लेवल यू विल बी एबल टू लेट गो ऑफ ऑल योर नेगेटिव सोच्स. और जब आपके नेगेटिव सोच आते हैं ना तो फिर आपको एक्सक्यूजेस नहीं, जैसे अभी आप कहते हैं कि बंदा दूसरों को ब्लेम करता. व्हेन नेगेटिव सोच आएंगे यू विल टेक चार्ज ऑफ योर सेल्फ. कि आप अपने आप का वो करेंगे कि ओके मैंने यानी अपने ऊपर ज्यादा फोकस करना है और मैं एक्सक्यूजेस को नहीं, लाइक आई एम नॉट गोइंग टू बाय द एक्सक्यूजेस. क्योंकि जब आप एक्सक्यूजेस बाय करते हैं आपके अंदर एक वो फियर भी आ जाता है ना, कि फियर ऑफ फेलियर, के वो भी एक नेगेटिव सेल्फ डाउट बन जाता है. तो या फियर इज समथिंग दैट डेफिनेटली हेल्प्स क्रिएट अ लॉट्स ऑफ नेगेटिव बिलीफ. के हर चीज से बंदा डरता रहता है और फिर वो मैं ये नहीं कर सकता, मैं गाड़ी नहीं चला सकती, मैं हाईवे पे नहीं चला सकती, मैं उसके साथ बात नहीं कर सकती, मैं उसको ये नहीं कह सकती या कह सकता. इस तरह की चीजें जो हैं वो नहीं का जहां पर लफ्ज आता है तो मैं तो ये अर्ज करूंगा कि अगर नहीं का कहीं पे लफ्ज आता है तो टेक ए स्टेप बैक, टेक ए डीप ब्रेथ और उसके बाद उसको सोचें कि ये नहीं का लफ्ज क्यों आया आपकी थॉट में और उसको फोकस करके निकालने की कोशिश करें, उसको कन्वर्ट करें यस में. कन्वर्टिंग नो टू यस, इसके ऊपर किताबें भी मौजूद हैं, बहुत सारी किताबें लिखी गई हैं, आप उनको भी पढ़ें और देखें कि हाउ यू कैन कन्वर्ट नो टू यस. अपनी नो को यस में कैसे कन्वर्ट करें, दूसरे की नो को यस में कैसे कन्वर्ट करें, दैट इज इम्पोर्टेंट. ठीक है ना. थैंक यू. एक आप ये भी कर सकते हैं कि आपको जो अगर आप ये कहते हैं ना कि मैं ये नहीं कर सकता तो ask yourself like no when did I decided that, कि मैंने ये decision कब लिया कि मैं ये नहीं कर सकता या कर सकती. Exactly. बिल्कुल बिल्कुल ठीक है आपने. थैंक यू सो मच. और मुदस्सर रहमान सोलर साहब ने भी ज्वाइन किया, थैंक यू सो मच ना, बहुत शुक्रिया आपके शो पे ज्वाइन करने का.
चलिए अम्ब्रीन, कोई चीज ऐसी रह गई जो हमने कवर नहीं की लिमिटिंग बिलीफ के टॉपिक के हवाले से, तो प्लीज दिस इज द टाइम टू शेयर दैट। आई थिंक हमने काफी कुछ कवर कर लिया आज। थैंक यू। चलिए, और इंशाल्लाह योर लाइफ स्टोरी मस्ट बी टोल्ड, बिकॉज देयर इज समथिंग, आई रेड योर आर्टिकल ऑन दैट, and yeah. I was so impressed by that is something that need to be shared. So let me know if you would like, we can dedicate excuse me, we can dedicate a show just to share your life story so that people can relate to it, people can realize that how you came out of all those challenges that you had in your life, and you are now a very successful woman, mashallah, and you are doing great job, great work for the humanity, for the community, and for humankind. So let's do that. Okay. Inshallah, next time kar lenge. Yeah. All right. Well, thank you so much. On behalf of Dream Television, the Aijaz Qureshi Show, myself, all the viewers who have watched it live and commented, or will be watching according to their time zone, thank you so much, Ambreen, for hopping on the show and giving us valuable tips and advices. I really appreciate it. Thank you so much. Thank you for having me here. Thank you. Thank you. All right, viewers, Toronto, Canada, say Aijaz Qureshi ko, aur Birmingham, UK, say Ambreen Pervez ko ijazat dijiye. Inshallah, agle mehman ke saath phir hazir khidmat honge. Aap se ijazat chahte hain. Allah Hafiz. Assalamu alaikum. Allah Hafiz.